हेलो दोस्तों, मोबाइल वाले ज्ञान में फिर से आपका स्वागत है। मैं आज आपको सैमसंग A50s का चार्जिंग जैक बदलने का तरीका बताऊंगा। आप A50 भी बदल सकते हो, A30 भी बदल सकते हो, और प्लस जो भी क्या बोलते हैं 18 पिन या 16 पिन के चार्जिंग जैक है वो आप बदल सकते हो। एक बार मैं आपको फिर से दिखा दे रहा हूँ। ये चार्जिंग जैक आप देख लो कितने पिन का है। तो इसको बहुत आराम से बदलना है। SMD जो होता है जिस पे एयर आपको रखनी है, वो एयर आपको 1 से 2 के बीच में रखनी है। प्लस हीटर आपको ऑन करना है 350 से 400 के बीच में, मतलब आप 360 रख सकते हो। ठीक है, 350 भी रखोगे इतनी गर्मी में तो चलेगा। और थोड़ा सा इस पर पेस्ट लगाएंगे। पेस्ट भी आप देख लो मैं कौन सा लगा रहा हूँ। ये बाबा टूल्स का एडवांस फ्लक्स पेस्ट है। ये हल्का सा आपको बस लगाना है। ये सोल्डिंग के समय भी लगाते हैं और डिसोल्डिंग के भी समय भी लगाते हैं। ठीक है, हल्का सा मैं इसको लगा रहा हूँ, इससे थोड़ा सा काम बन जाता है जल्दी। और प्लस अगर आपको पास नहीं है तो आप इसका भी इस्तेमाल कर सकते हो, मैक्स गोल्ड। ये मैक्स गोल्ड देख लीजिए, डिसोल्डरिंग है लिक्विड। ये फ्लक्स भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ब्लोअर चालू करने के बाद थोड़ा देर रुक जाइएगा और माइक का ध्यान रखिएगा। माइक हीटिंग से ख़राब हो जाती है तो इसका ध्यान रखिएगा। इस पर आप माइक को ऊपर आप ब्लैक टेप भी लगा सकते हैं। हीटिंग टेप आप लगा दोगे तो थोड़ा सेफ़ रहेगा। मैं तो नहीं करता हूँ, लेकिन आप लोग इसको करिए, अप्लाई करिए ज़रूर। ये हीटिंग टेप आप माइक के ऊपर लगा दीजिए, क्योंकि भाई माइक अगर चला गया तो माइक को लगाने के लिए आपको बहुत पापड़ बेलने पड़ जाएंगे, क्योंकि माइक जल्दी इसका डिजिटल वाला है, काम नहीं करता है, जंपर मारने की ज़रूरत पड़ जाती है। तो इसका सेफ्टी का ध्यान रखिएगा। चलिए शुरू करते हैं। अब एयर आपको 1 से 2 से बीच पे रखना है और हीटिंग आपको 350 रखनी है, और हल्के हाथों से बस आपको इसको निकालना है। ट्वीज़र ले लीजिएगा, ट्वीज़र से ये काम आसान से हो जाएगा। ये कितने आसानी से निकल गया ये। इसको थोड़ा कूल करने के लिए मैं फॉल्कन अप्लाई कर देता हूँ, ताकि थोड़ा जल्दी ठंडा हो जाए, कोई इफ़ेक्ट ना पड़े इस पर जल्दी। और अब इसकी क्लीनिंग कर लेते हैं। ये लोहिया का ग्लू क्लीनर है, इससे आप क्लीन कर लो जल्दी से कपड़े से। आप देख सकते हो, थोड़ा जल्दी इसको क्लीन करते हैं और फिर से इसको रिसोल्ड मैं कर दूंगा। मेरा चार्जिंग जैक सही है, मैं आप लोगों को दिखाने के लिए काम कर रहा हूँ, वीडियो बनाने के लिए। ये देखिए, इसको ग्लू क्लीन से क्लिक कर लीजिए। इसके बाद इसके ऊपर थोड़ा सा सोल्डिंग से आप पेस्ट लगाकर हल्के हाथों से कर दीजिए, ताकि चार्जिंग पिन अच्छे से पकड़ ले इसको।
ध्यान रखिएगा आपस में ये सटे ना। ये देख लीजिए मैंने अच्छे से इसको कर दिया है, एक बार आप भी देख लीजिए बस। बहुत लोग इसके साइड में जो होता है ये हटा देते हैं इसका अर्थ, मैं इसको नहीं हटाता, मैं इसको क्या बोलते हैं आराम से कर लेता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद इसके ऊपर आप चार्जिंग जैक लगा सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आनी। थोड़ा सा चार्जिंग जैक आप देख लीजिए, हल्का से इसको भी साफ़ कर सकते हैं आप। बालू कागज़ ले लेंगे जिससे कि ये क्या बोलते हैं सुल्तान उस पर रगड़ा जाता है और ये पकड़ इस पर फिर बनाता है अच्छे से। थोड़ा सा इस पर फ्लक्स लगा लीजिए। तो इसको ऐसे रख देना है, एसएमडी चालू कर लेनी है। चार्जिंग एक बस हल्के हाथों से रखकर इसको पुश करके लगा दीजिए। माइक का ध्यान रखिएगा दोस्तों। ये हमारा काम हो गया। फॉल्कन है, फॉल्कन 500 पीस, ये जल्दी से ठंडा कर देता है और डैमेज भी नहीं करता। ठीक है दोस्तों, थैंक्स अ लॉट, कीप वॉचिंग।